फोन केयर यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास एक बिल्कुल बेसिक सा फॉल्ट है। बेसिक सा मतलब ये है कि मार्केट इशू है, जो कि है Redmi Note 10 Pro। इसमें ये कैमरा चला हुआ है, अभी बैक कैमरा चल रहा है, लेकिन ये जब हम फ्रंट करते हैं तो फ्रंट कैमरा में ये फ्रीज हो जाता है, हैंग हो जाता है। ओके, उसके बाद इसमें साउंड भी नहीं चलता है। मैं इसका रिंगटोन बजा रहा हूँ। रिंगटोन बजा रहा हूँ, रिंगटोन भी नहीं बज रहा है। ओके, साउंड भी नहीं आ रहा है, मतलब ये। तो इसमें आप लोगों को कॉमनली पता ही है क्या इशू आती है। इसमें प्रॉब्लम है सीपीयू ड्राइव सोल्ड की। तो उसको हम देखते हैं सीपीयू रिवॉल्व करके सॉल्व होता है या नहीं होता है। ज्यादातर केस तो हो ही जाता है सॉल्व सीपीयू रिवॉल्व करने के बाद। सभी केस अभी तक जो मिला है वो तो सॉल्व हो चुका है। लेकिन देखते हैं इसका क्या होता है, सीपीयू रिवॉल्व करके ट्राई करते हैं। बेसिक फॉल्ट इसलिए कहा कि ये मार्केट में ज्यादा दिख रही है, मार्केट इशू है इसमें। नोट 10 और नोट 10 में भी ये इस टाइप की फॉल्ट है। ये मेरे पास है नोट 10 प्रो मैक्स से भी है। नोट 10 नहीं है, नोट 10 प्रो मैक्स है, बिल्कुल फ्रेश सेल्ड फोन है। तो हम इस पे काम करके एक बार चेक कर लेंगे कि हमारी जो फॉल्ट है वो क्लियर होती है नहीं होती है। अभी हम इसको चेक करने जाएंगे तो हमें पता लगेगा कि हमारी जो भी है, कैमरे में चेक करेंगे तो हमारी डेटा की लाइन या रीसेट वगैरह की लाइन ऐसे मिस रहती है। यहाँ पे कनेक्टर पे अगर जीआर चेक करेंगे तो मिकी साइड से मिसिंग रहती है। ठीक, तो हाल फिलहाल में अभी चेक कर नहीं करूंगा कि इसके में डायरेक्ट पता है हमें कि फॉल्ट कहाँ पे आती है, तो सीधा फॉल्ट पे ही अटैक कर लेते हैं पहले तो। क्योंकि ये मैंने पहले ही बताया मार्केट इशू है। ओके, तो पहले इसको हम सीपीयू पे ही काम करके देखते हैं, देखा। और शील्ड वगैरह बहुत ध्यान देके काटना, आसपास कंपोनेंट वंपोनेंट ना लगे, ना टूटे। कंपोनेंट वगैरह टूट गए तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है बाद में। जितना हो सके कंपोनेंट को बचा के ही काम करना है। ठीक है, जो ऊपर थर्मल पेस्ट लगा हुआ है इसको ऐसे ही निकाल लेते हैं, बाद में ऐसे ही डाल देंगे इसको। इस साइड का मैं सोच रहा हूँ पूरा सील निकाल दूं ऐसे, क्योंकि हमें ब्लेड डालने के लिए आसानी रहेगी। ब्लेड डाल के निकाल सकते हैं आराम से उनसे। और मेरी एक आदत है यूएफएस कवर करने की। तो यूएफएस कवर कर लेता हूँ सबसे पहले। इससे क्या होगा, हमारा जो भी है आगे का जो भी सिस्टम है वो सिक्योर रहेगा, हीट हीट के चक्कर में नहीं पड़ेगा। तो पहला काम यही बनता है कि डीप क्लीनिंग की जाए बोर्ड की। साइड में सीपीयू की जो साइड में लगी है उस ग्लू वगैरह की कटिंग की जाए, पहला काम वही बनता है। इसमें सीपीयू है हमारा क्वालकॉम का SM7 150। तो इस वाले सीपीयू में कॉमनली इशू वही है कि सीपीयू ड्राई सोल हो जाती है। ये सेम सीपीयू हमारी पोको X2 और हमारी पोको X3, नोट 10 लाइट, और हमारी एक दूसरी भी आती है, और उसका मॉडल पता मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है। तो वो सेट वगैरह में भी ये इशू आती है, सेम सीपीयू आती है। तो इशू भी रहती है सेम टाइप की। जरूरत नहीं रह जाती है इसमें, आराम से हम ऐसे हल्का फुल्का ब्लेड चलाएंगे तो काम बन जाता है, क्योंकि उतना ज्यादा ग्लू का कोई सीन नहीं रहता इसमें।
remove temperature 360 for 100 years. आराम से, बिल्कुल आराम से हीट करना है, जबरदस्ती कोई नहीं है। आराम आराम से मीट को आराम आराम से लेके जाना है अंदर। जल्दबाजी करेंगे तो इसी हो सकती है। ट्रैक व्रैक कटने की ये बहुत सारे साइड में पंखा चल रहा है। फैन से हीट में डिस्टर्ब होती है, हीटिंग पे। आराम आराम से, जल्दबाजी नहीं है। ब्लेड जाने लग गया अंदर। तो ब्लेड अपने आप ही अंदर चला जाए तो समझ लो हमारी सीपी रेडी हो चुकी है निकालने के लिए। जल गई। गर्मी बहुत है, और ऊपर से जब ये हमारा हॉट हीट गन वगैरह चलती है तो और भी गर्मी होने लग जाती है। सबसे पहले हमारी सोल्डर की चेंज करना रहता है हमारा काम। क्या काम? क्योंकि फैन की वजह से आयरन भी अच्छे से काम नहीं करती। हॉट गन क्या काम करती? मेरे हिसाब से रिप्लेस हो चुका है। ब्लू ब्लू बोर्ड। क्लीनिंग बहुत प्रॉपर होनी चाहिए, क्लीनिंग पूरी अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो हमारी काम
बार में नहीं हो पाएगी, क्लीनिंग अच्छी नहीं होती। अगर एक बार में काम डन करना है तो क्लीनिंग मस्त है। ओके। ऑलमोस्ट क्लीन हो चुका है कीबोर्ड। अब बारी है सीपीयू, ये फटाफट क्लीन करके डिवॉल्व करके लगा दें। बस लेते रहेंगे तो स्क्रैच वगैरह नहीं होती है। अगर विदाउट फ्लक्स करेंगे तो स्क्रैचेस होने की चांसेस है सीपीयू में। बिल्कुल आराम आराम से करना, सीपीयू में स्क्रैच नहीं आनी चाहिए। बाकी कुछ भी कर लो, स्क्रैच नहीं आनी चाहिए और प्रिंट नहीं उखड़नी चाहिए। हो गई है सीपीयू की। ठीक है, सीपीयू देख सकते हो बिल्कुल ओके है। एक सीपीयू आया था मेरे पास, ये नोट 10 प्रो का ही है, नहीं नहीं X3 का है, सेम सीपीयू रहता है। इसमें पूरा स्क्रैच होके आया हुआ था मेरे पास पार्सल से, तो इसका रिकवर का वीडियो मैं बना रहा हूँ। देखते हैं ये रिकवर होता है नहीं होता है, जो भी रिजल्ट रहेगा मैं बिल्कुल श्योरली मैं डालूंगा यूट्यूब पे। ये यहाँ पे देखो पूरे स्क्रैच थी ऐसे ही, ये स्क्रैच इसलिए हुई कि जो साफ करते टाइम है या ज्यादा घिस गया या कुछ हो गई, इस वजह से स्क्रैच हो जाती है। इसकी फुल रिकवर वीडियो भी आने वाली है, स्टे ट्यून। हाँ, तो ये काम, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, तो मैंने थोड़ा आधा काम कर रखा था, उसके बाद आधा काम बाकी है थोड़ा। चलो देखो सीपीयू में स्क्रैचेस नहीं है हमारे, बिल्कुल ओके है। यहाँ पे हल्का सा दिख रहा है लेकिन ये इससे कोई मैटर नहीं है, ग्राउंड एरिया है और वो अलग एरिया है। ओके, रिवॉल्व कर लेते हैं और डालते हैं।
रिवॉल्व करने के लिए अभी मेरे पास यहाँ पे प्रॉपर स्टेंसिल है नहीं, तो मैं यूज करूंगा मास्टर मास्टर स्टेंसिल। तो मास्टर स्टेंसिल से काम करने वाला हूँ मैं। तो मास्टर से ही करना पड़ेगा हमें। चलो अच्छे से ट्राई कर लेते हैं एक बार। का काम रहता है अलाइनमेंट करना। सही अलाइनमेंट हो गया। चलो अलाइनमेंट हो चुकी है। हमें लगाना है यहाँ पे पीपीडी। ठीक है। अच्छे से पीपीडी फिल करने के बाद पीपीडी मेरी थोड़ी पुरानी है, मे भी अगर एक बार में नहीं हुआ तो मुझे नया पीपीडी बनाना पड़ेगा। मतलब मैंने थोड़ा यहाँ पे वो किया है, आलसी वाला काम किया है। ठीक है। अगर इससे नहीं होगा बॉल प्रॉपर तो मुझे दूसरे से बनाना पड़ेगा, तीसरी बॉल। ये पीपीडी थोड़ी सूखी हुई थी। देखते हैं बनता है नहीं बनता है। अरे बन गया, यहाँ पे एक रह गया। ओके, कोई टेंशन है नहीं, इसको हम लगा सकते हैं बिल्कुल आराम से। यहाँ पे थोड़ा सा दो बॉल मिल गए हैं इस जगह पे, दो, और यहाँ पे ये तो निकल जाएगा आराम से। बस इसी दो जगह पे थोड़ी सी इशू हुई है, बाकी तो बहुत अच्छी बनी थी। तो ना यहाँ पे प्लेसमेंट कर देते हैं, और ये जो ज्यादा बन गया है थोड़ा सा, क्योंकि जो थोड़ा सा ज्यादा बॉल बन गया है, यहाँ पे ये वाला इसको कट कर लेते हैं। यहाँ पे दो बॉल जुड़ गए हैं। ये और बाकी तो बिल्कुल सही है।
फिर वापस जुड़ गई वहाँ जाके। तो कोई नहीं है। यहाँ पे देखो ये वापस यहाँ पे आके जुड़ गई है दूसरे बॉल से। तो हाफ कट कर लेते हैं, इसको लाके यहाँ पे रख देंगे। कट करके हमने यहाँ पे रख लिया है। अब करेंगे यहाँ पे बॉल हीट करेंगे, ये बन गई बॉल। मारेंगे और प्लस मार के एक बार रीलोड करेंगे तो जो भी डस्ट है वो डस्ट निकालेंगे पहले। जो भी सीपीयू के अंदर डस्ट है उसको साफ कर लेंगे, उसके बाद ही डालेंगे बोर्ड में। प्लस डालने के बाद क्या होगा, जो भी डस्ट है वो डस्ट वगैरह एक जगह पे निकल के आ जाएगी हमारी। थोड़ा सा बॉल यहाँ पे बड़ा हो गया है, देखो ये। इसको और काटना पड़ेगा मेरे हिसाब से। मास्टर स्टेंसिल से काम किया है तो थोड़ा बहुत काम ज्यादा करना पड़ सकता है। और प्रेस भी जितनी बड़ी मैं यूज करता तो ये सब भी हमारी नहीं रहती। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे शॉर्टकट लिया, बिना प्रेस की यूज किए ही काम करने की। सीपी ऑलमोस्ट क्लीन है और ये सारे चीज प्रॉपर दिख रहे हैं। यहाँ पे थोड़ा सा बॉल ये भी हल्का सा बड़ा लग रहा है मुझे, ये वाला भी इसको भी थोड़ा सा कट कर लेंगे, ये भी बैलेंस में आ जाएगा अपने आप ही। चलो, हो गया, आप बोर्ड पे लगा के देखो। ऐसा फ्लक्स ज्यादा नहीं, और सीपी को बैठाना है वैसे ऐसे। अच्छा चल रहा है, थोड़ी देर लग जाएगा बैठने में, कोई टेंशन है नहीं, अभी बंद नहीं कर रहा हूँ साइड से, लग जाए तो लग जाए। तो थोड़ा सा हीट ही आप कर लेते हैं, काउंटर कर लेंगे थोड़ा सा हीट बढ़ा के। ये बैठ चुका है सीपी।
तो कैसे कुछ है, थोड़ा कूल होने देते हैं। मतलब सेट में लगा के चेक कर लेते हैं। कैमरे भी लगाना पड़ेगा हमें। तो अभी के लिए अदर कैमरा कुछ नहीं लगाएंगे, बस एक फ्रंट कैमरा और बैक कैमरा लगाएंगे, इससे हमें आइडिया आ जाएगा कि हमारा जो भी है वो काम करेगा या नहीं। मेरा फ्रंट कैमरा और बैक कैमरे लगाने से ही हमारा कैमरा काम करने लग जाएगा, हमें कोई और कैमरे लगाने की जरूरत नहीं है। तो हो गया, कंप्लीट ऑन होने देते हैं, फिर चेक करते हैं कि हमारी जो कैमरे की और ऑडियो की स्थिति वो सॉल्व हुई है नहीं हुई है। ऑडियो की स्थिति में मुझे इसको थोड़ा सा यहाँ पे नजदीक लेके यहाँ पे देखना, ऑडियो अगर इसमें लाउड में है तो ऑडियो बजेगा या नहीं बजेगा अभी पता नहीं। ऑन हो गया, किलो आ गया, इस साउंड स्क्रीन अनलॉक का साउंड आ गया। पहले साउंड ही चला लेते हैं। यहाँ पे गया मैं, और हमारी साउंड एंड वाइब्रेशन, रिंगटोन, नहीं, साउंड हमारी ओके हो चुकी है। कैमरा चेक कर लेते हैं। तो ये हमारी बैक कैमरा, ओके, और हम फ्रंट कैमरा पे स्विच कर लेते हैं। ये लो, फ्रंट कैमरा भी आ गई, देख सकते हो, फ्रंट कैमरा भी चलने लग गई है, और बैक कैमरा भी ओके हो गई है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। और इसके बाद जो गैस का जो सीपीयू का था, अगर वो रिकवर होता है या नहीं भी होता है तो भी मैं वीडियो डालने वाला हूँ कि कैसे इसको मैंने सीपीयू को डिबगिंग के लिए रेडी किया उतने टाइम तक। अगर सीपीयू जिंदा है, यूएफएस ओके है, तो डाटा बचने की चांस है, डाटा बचाने के लिए आया हुआ है। देखते हैं डाटा बचता है नहीं बचता है, इसके लिए नेक्स्ट वीडियो आएगी इसकी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बाय। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।